सिलीगुड़ी में प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ युवक गिरफ्तार। Pampered, not just a hospital, but a mother. प्रधाननगर थाने की सादे पोशाक की पुलिस ने प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है। आरोपी युवक प्रतिबंधित कफ सिरप की खरीद बिक्री करने का काम करता है। बीते कल पुलिस को गुप्त सूत्रों से खबर मिली थी कि थाना अंतर्गत जंक्शन इलाके में एक युवक प्रतिबंधित कफ सिरप की बिक्री करने आया है। यह खबर मिलते ही प्रधाननगर थाने सादे पोशाक की पुलिस वहां अभियान चलाया और राकेश ग्वाला को संदेह के आधार पर रोककर उसकी तलाशी ली। तलाशी के दौरान उसके पास से करीब 40 बोतल से भी अधिक प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद किया गया। इसके बाद आरोपी को गिरफ्तार किया गया। आज आरोपी को सिलीगुड़ी अदालत में पेश किया गया है। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।